الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقائم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم له ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون صلى الله عليه وسلم ہم اپنی گفتگو میں اپنی گزشتہ تقریر سے مسلسل ہیں اور یقیناً وہ گفتگو آپ کو یاد ہوگی کہ جہاں قرآن مجید نے دین کو کبھی واسب کہا کبھی قیم کہا اس کو کبھی دین حنیف سے یاد کیا اس کے لیے کبھی دین حق کی اصطلاح وضع ہوئی اس کو کبھی دین مصطفیٰ کہا کبھی دین مرتضیٰ کہا اور آخر میں اس کو دین اللہ اور پھر جب تشریح کا وقت آیا تو کہا گیا ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کے نزدیک دین اسلام ہی ہے میں چاہتا تھا کہ تمہید میں آج آپ اپنی فکر کو کچھ اور آگے بڑھائیں بار بار میں یہ کہہ کر آپ کا وقت نہیں لینا چاہتا ہوں کہ بحمد اللہ اب آپ کا معیار سماعت اور معیار افہام و تفہیم اس قدر بلند ہو چکا ہے کہ کبھی کبھی بولنے والے کو بھی حیرانی سی ہوتی ہے کہ وہ کس سطح پر جا کر آپ کے ذہن کو خطاب کرنے کی کوشش کرے بہرحال اب دین کو ایک اور صورت سے پہچاننا ہے اور بہترین صورت کسی شے کو پہچاننے کی یہ ہے کہ اس کے ضدوں پہ بحث ہو سبحان اللہ اس کے ضدوں پہ بحث کہ جیسے مسلم کو پہچاننا ہے تو مسلم کی ضد کیا ہے کافر نہیں ہے مومن کی ضد کافر ہے
مسلم کی ضد مجرم ہے. یہ قرآن افنجعل المسلمین کالمجرمین, کیا ہم مسلم اور مجرم کو ایک کر دیں؟ مطلب یہ ہے کہ اگر اسلام ہے اور اگر اسلام نام ہے انقیاد کا, الف نون قاف یہ الف دال, اگر اسلام نام ہے انسان کے بے اختیار سر تسلیم کو جھکا دینے کا, اگر اسلام نام ہے مکمل تسلیم کا, تو پھر اس دائرہ اسلام میں امکان جرم نہیں. اس لیے کہ جرم کی تخلیق و تولید ہوتی ہے جبکہ تسلیم ہٹ جائے. جہاں تسلیم نہیں وہاں جرم ہے. یہ ایک مستقل مسئلہ ہے, اس کے لیے یہ وقت نہیں. جہاں تسلیم نہیں ہے وہاں جرم ممکن ہے کہ بہت سی چیزیں کفر و ایمان میں کامن ہو. جیسے کسی بت خانے میں پتھر ہو, جیسے خانہ کعبہ میں حجر اسود ہو, مگر تسلیم کی منزل یہ ہے کہ وہاں سے روح گردانی ہو اور یہاں بے اختیار اس کے سامنے سر عجز کو خم کیا جائے. یہ نہیں کہ یہ بھی تو وہی ہے. یہیں سے جرم کی ابتدا ہوتی. میں پوری طرح سے سمجھا نہ سکا اس لیے کہ میں اپنے موضوع سے ہٹ جاتا ہوں. مسلم مجرم نہیں, مسلم کی ضد مجرم, تقوی کی ضد فجور ہے. انجعل المتقین کالفجار, کیا ہم متقی کو فاجر کا مقام دیں گے؟ تو متقی کی ضد فاجر, مسلم کی ضد مجرم, ایمان کی ضد کفر, دین کی ضد. بتائیے, دین کو اگر سمجھنا ہے تو دین کی ضد بتائیے. اتظنون باللہ ظن الجاہلیہ, دین کی ضد جاہلیت. سبحان اللہ سبحان اللہ, دین کی ضد جاہلیت. پھر سمجھنے کی کوشش کیجئے, دین کمال انقیاد ہے, سر جھکا دی. جاہلیت نہیں, یہ میں سمجھتا ہوں, یہ میں سوچتا ہوں, یہ میری مرضی ہے, یہ میرا منشا ہے, یہیں سے جاہلیت شروع ہوتی ہے. حل لنا من الامر من شیء, کیا آپ کے امر شریعت میں ہمارا دخل نہیں ہے؟ جہاں یہ دخل تصور میں آیا جاہلیت پیدا ہوئی, جہاں جاہلیت پیدا ہوئی دین ختم ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ, دین کی ضد جاہلیت, اسلام کی ضد مسلم کی ضد مجرم, متقی کی ضد فاجر, ایمان کی ضد کفر. اگر ضدوں سے پہچان سکتے ہیں تو پھر دین کو پہچاننے میں مدد ملے گی کہ جاہلیت نہ آئے. کس قدر توجہ کے ساتھ آپ مجھے سن رہے ہیں. میں اپنے آپ کو اظہار تشکر کے لیے بھی آمادہ نہیں پاتا ہوں, اس لیے کہ میں آپ کے ساتھ ساتھ سوچنے کے لیے اور آگے بڑھنے کے لیے بے چین ہوں. دین کی ضد جاہلیت ہے. اس مقام پر تقریر کے اس حصے کو روک دیجئے, پھر واپس آئیے. اول الدین معرفت, دین کی ابتدا اس کی معرفت, آغاز دین معرفت حق, آغاز دین معرفت حق. نہیں ہے دین مگر معرفت رب کا نام, کہ پہچانو گے تو سر جھکاؤ گے. اول الدین معرفت ہو,
अब जब उसकी बारगाह में पहुंचे कि मालिक तुझे पहचानने के लिए क्या हो, तो सूरह मोमिनीन में इरशाद हुआ, अफलम यअरिफू रसूलहुम अम लहू मुनकिरून। क्या हुआ, इनको रसूल की मारिफत हासिल नहीं है, ये रसूल का इनकार कर रहे हैं। हम गए थे मारिफत हक के लिए, हक ने रास्ता दिखलाया मारिफत रसूल का। अम लम यअरिफू रसूलहुम फहुम लहू मुनकिरून, क्या इन्होंने अपने रसूल की मारिफत हासिल नहीं की जो उसका इनकार कर रहे हैं। अंजाहुम मौलम याते आबाहुमुल अव्वलीन, क्या रसूल कोई ऐसी नई चीज लेकर आया है, कोई ऐसी बात जो उनके बाप दादा तक न पहुंची हो। बल जाहुम बिल हक, नबी तो हक को लेकर आया, वो अक्सर हम लिल हक कारहून, और उनकी अक्सरियत हक से कराहत करती है। अव्वलुद्दीन मारिफतो, दीन की इब्तदा मारिफत हक, मारिफत हक के लिए चले, आवाज आई अम लम यारिफू रसूलहुम, क्या अपने रसूल को नहीं पहचाना। जब रसूल की बारगाह में आए और कहा आपको हर दौर में कैसे पहचाने, आवाज दी मन लम यारिफ इमाम जमान ही माता मीतत अल जाहिलिया। जो जमाने के इमाम को न जाने वो जाहिलियत की मौत मरता है। दीन की जिद, दीन की जिद जाहिलियत है, जाहिलियत है। उसके माना ये कि मरकज मारिफत से दूरी, नुमाइंदे मर्जी हक से दूरी, वो कुव्वत आमला, वो एग्जीक्यूटिव पावर के जो अल्लाह के हुक्म से कारोबार आलम को संभाले, उससे रूगर्दानी इनकियाद नहीं है। इन जहां इनकियाद और तस्लीम नहीं है वहां जाहिलियत है। और इस मंजिल पर एक और जुमला मुख्तसर सा, क्योंकि हमारी मंजिल आज बहुत आगे है। इरशाद फरमाया मन लम यारिफ, जो न पहचाने। इस सिलसिले में एक हवाला दे दूं, ऐसे तो मुख्तलिफ किताबों में यह हदीस मौजूद है, सही मुस्लिम भी, हुलियतुल औलिया भी, मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल भी, मगर सबसे ज्यादा अहम तस्करे के साथ इस हदीस को नकल किया है इब्न कुतैबा दैनूरी ने अपनी किताब अल इमामतु व सियासा में, और हदीस को नकल किया है हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर से, और ये कहा है कि वो अब्दुल मलिक इब्न मरवान के हाथ पे बैत करना चाहते थे निसफ शब के वक्त, जबकि हज्जाज मदीने आया और हज्जाज इब्न यूसुफ के पास निसफ शब के वक्त ये गए और कहा कि मैं बैत के लिए आया हूं, का रात इतनी हो चुकी तुम अब क्यों आए, का अगर सुबह तक मर जाऊं तो। और ये कह के ये हदीस पढ़ी कि जो मर जाए और जमाने के इमाम को न पहचाने वो जाहिलियत की मौत मरता है। ये इस वाक़े को अल इमामतु व सियासा में इब्ने कुतैबा दैनूरी ने नकल किया। इसकी तौजीहात और तफसीलात और भी हैं, वक्त मुतकाजी नहीं है इसलिए आगे बढ़ रहा हूं। तो यह तो एक हवाला था कि पैगंबर ने यह फरमाया मन माता वो लम यारिफ इमाम जमाने, जो मर जाए और जमाने के इमाम को न पहचाने वो जाहिलियत की मौत मरता है। हदीस यूं नहीं है कि मन माता वो लम युते, जो मर जाए और जमाने के इमाम की इताअत न करे वो जाहिलियत की मौत मरता है, ये हदीस नहीं है। हदीस ये है जो न पहचाने। देखिए इताअत की मंजिल और आगे है, इताअत की मंजिल पर जाकर या कुफ्र है या ईमान।
मारिफत की मंजिल वो है। क्या कर न हो मारिफत तो जाहिलियत है, और जाहिलियत दीन नहीं है, दीन नहीं है। मैंने नश्तर पार्क की किसी तकरीर में मुस्तदरक हाकिम का हवाला देते हुए यह अर्ज किया था, और कंजुल उम्माल का भी मैंने हवाला दिया था कि पैगंबर इस्लाम ने मरने से कुछ दिनों पहले कसम खा के ये कहा था, वल्लाही इन्नी मा अखाफ अलैकुम अन युशरिको, खुदा की कसम मुझे मेरे मरने के बाद यह डर नहीं रहेगा कि तुम मुशरिक हो गए, नहीं। वलाकिन अखाफु अन तनाफसु फीहा, लेकिन मैं डरता हूं कि तुम दीन में दखल देने लगोगे, दीन में अपनी राय को दखल दोगे, अपनी मर्जी को दखल दोगे, यहीं से जाहिलियत शुरू होगी। और जाहिलियत दीन नहीं है, जाहिलियत दीन नहीं है। क्या ख्याल है आपका, इस मंजिल पर पहुंचकर अगर हम एक मर्तबा आपको अपनी फिक्र से मुसलसल करते हुए ये याद दिलाएं कि दुनिया में दायरे इस्लाम की हद तक जितने मुफक्किर आए उनकी वाज़ह और वाज़ह तर कोशिश यही रही कि उनका हाथ दामाने इस्मत और तहारत से करीब तर रहे। सारे बड़े बड़े मुफक्किर जितने, और अगर कभी किसी मौके पर उनको ऐसा महसूस हुआ कि हमने कोताही की है, तो उन्होंने कोशिश की है कि अपनी जिंदगी ही में कोई ऐसा बदल ढूंढे कि जहां वो ये समझे कि हमने मुआखजा अदा किया। ये जुमले मुबहम थे, और इस इबहाम में बहुत सी तफसील पोशीदा है। वो मुहियुद्दीन अरबी हो या मौलाना रूम, वो फरीदुद्दीन अत्तार हो या आपका उर्दू का वो मशहूर शायर जिसको दुनिया मीर तकी मीर के नाम से याद करती है, वो इब्ने रुश्द हो या अबू अली सीना, वो फलसफे की मंजिल में हो या किसी और इल्म के इख्तिताम पर उसने अपनी बुजुर्गी का आलम बुलंद किया हो, सबकी कोशिश यही रही है कि अपने ताल्लुक को वाज़ह किया जाए उस घराने से कि जिस घराने से निस्बत पैदा करने में खुद एक बुजुर्गी है, खुद एक बुजुर्गी है। और इसी मकाम जहां दीन और दयानत पे गुफ्तगू हो, वहां किसी जबान का अदब दीन से अपने आप को अलग नहीं कर सकता। ये एक अजीब हकीकत है, किसी जबान का अदब दीन से अपने आप को अलग नहीं कर सकता। और अगर किसी ने दीन से अलग होने की कोशिश की और सिर्फ अदब को पेश करना चाहा, तो वो अदब मुकम्मल ना हो सका, वो अदब मुकम्मल ना हो सका। तो अजीब हकीकत यह है कि दीन दुनिया के हर गोशे पर इस तरह से मोहित होता है, मिनल मादे इलल्लाह, कि उसमें अदब भी है, उसमें इंसान की फिक्र भी है, उसमें इंसान के इजहार मुद्दा के मुख्तलिफ तरीके भी पिन्हा है, और उसका पैगाम भी है।
और वह दीन के साथ साथ, दीन से अलग नहीं हो सकता है। यह फलसफा नहीं है, यह हकीकत है कि जहां इस्लाम के मुफक्किरीन यह चाहते रहे, यह कोशिश करते रहे कि हम किसी वक्त भी अपने आप को मरकज दीन से अलग नहीं रखेंगे। नज्म हो, नसर हो, गजल हो, मसनवी हो, कथा हो, रुबाई हो, सबकी एक कोशिश रही। और फिर उर्दू को तो इस बात पे नाज है, उर्दू अदब को, कि उसने सबको अपने में समो लेने की कोशिश की। यही वजह है कि इस्लाम तस्लीम की गुफ्तगु करते हुए और गजल के दौरान में मीर तकी मीर को यह कहना पड़ा कि जेरे शमशीर सितम मीर तड़पना कैसा, सर भी तस्लीम मोहब्बत में हिलाया न गया, सर भी तस्लीम मोहब्बत में हिलाया न गया। मीर तकी मीर के बाद हमारे वो मुफक्किरीन जो शेर व सुखन में पैगाम देना चाहते थे, उन्होंने इस तरीके को अपनाने की कोशिश की और अच्छा मालूम हुआ। गजल नाम है महबूब से गुफ्तगु का, लफ्ज को जरा सा बदलते हुए। गजल नाम है महबूब से गुफ्तगु का, मगर हैरत यह है कि गजल के दौरान में एक मर्तबा गुफ्तगु का हदफ बदल जाए, एक मर्तबा गुफ्तगु का हदफ बदल जाए और फिर उसके साथ गालिब, जिनकी 100 साल यादगार आप मना रहे हैं, बेख्तियार गजल के दौरान में यह शेर कहें। मैं शेर पढ़ने की इज्जत हासिल करता हूं, मगर एक मुख्तसर सी तमहीद के साथ। इकबाल मरहूम ने अपने एक मजमुए का नाम रखा जावेदनामा। उसकी खसूसियत यह है कि उन्होंने कुछ अरवाह को जमा किया जावेदनामे में और कहा यह हल्लाज की रूह है, ये गालिब की रूह है, ये मौलाना रूम है, यह ताहिरा कुर्रतुल आयन है, और इसी तरह से मुख्तलिफ दौर के मुख्तलिफ बड़े मुफक्किरीन को उन्होंने एक जगह जमा किया। कोशिश ये की कि मौलाना रूम के कलाम से मुंतकब करके एक दो शेर डॉक्टर इकबाल लिखें और उन्हीं अशार को रूमी की रूह को सुनाएं। ये एक अजीब गरीब फिक्र है, मैं अपने मकसद से दूर नहीं हूं, मगर मैं फिर तमहीद दर तमहीद जा रहा हूं। जैसे जहां रूमी का जिक्र आया, उन्होंने कहा कि मैं रूमी को यह शेर सुनाऊंगा, रूमी की रूह को यह शेर सुनाऊंगा। जी हम रहा ने सुस्त नासुर दिलम गिरफ्त, इस कमजोर साथियों से और उनके साथ चलने से अब मैं तंग आ गया हूं। शेर खुदा हो रुस्तु में दस्तान मारजूस, मुझे शेर खुदा की तमन्ना है कि वो साथ हो। रूमी को रूमी का शेर इकबाल ने सुनाया और उसके बाद जब गालिब की मंजिल आई तो गालिब के पूरे कलाम में से इकबाल ने यह शेर चुना। ज़े हैदरीम मनो तू ज़मा अजब नबुवत, तू और मैं दोनों हैदरी हैं। इकबाल ने पूरे गालिब के दीवान से इस शेर को चुना है। ज़े हैदरीम मनो तू ज़मा अजब नबुवत गराफ्ताब सुए खावरा बेगर्दाने, तू और मैं दोनों हैदरी हैं। ताज्जुब की बात नहीं है अगर तू या मैं आफ्ताब को फिर मगरिब से मशरिक की तरफ पलटा दें। या दुनिया तो उनके मोजिजे में शक कर रही है। दुनिया उनके मोजिजे में शक कर रही है कि यह सही भी है कि नहीं। गालिब ने कहा
कि तू और मैं दोनों हैदरी हैं। हैदरी मनो तू जमा अजब नबुवत, कोई ताज्जुब का मकाम नहीं है। गराफ्ताब सुए खावरा बेगर्दानी, अगर मगरिब से हम आफ्ताब को मशरक की तरफ पलटा दें। इकबाल ने इस शेर को लेके फिर गालिब की रूह पार्स किया। क्या मकसद था मुझे नहीं मालूम, मगर ऐसा मालूम होता है कि अगर वाकई आफ्ताब महसूस मगरिब से मशरक की तरफ नहीं लाया जा सका तो इकबाल ने फिक्र मगरिब को तो मशरक तक पहुंचा दिया। और यह कौमों की बुलंदी की दलील है, कौमों की बुलंदी की दलील है। तो वो फिक्र मशरक जिस फलसफे में वो अपने आप को मुस्तगरक किए हुए थे, उस फलसफे का अंजाम यह था कि इकबाल को यह कहना पड़ा दूसरा नाम इसी दीन का है फकर गयूर, दूसरा नाम इसी दीन का है फकर गयूर। वो कहते हैं कि दीन नहीं है मगर गयूर फकर, साहेब गैरत फकर। मैं उस फकर की तारीफ खुद इकबाल ही से पूछूंगा, खुद इकबाल ही से पूछूंगा, मगर कबल इसके कि हम और ज्यादा तफसीलात में जाएं, अगर आपका दिल आपको बेचैन करे तो मैं फौरन सुना देता हूं कि इकबाल के पास फख्र की क्या तारीफ है। इकबाल के पास फख्र की तारीफ यह है कि फख्र खैबरगीर, फख्र खैबरगीर बानाने शहीर। फख्र की तारीफ जौ की रोटी और खैबर। फख्र खैबरगीर बा नाने शहीर, बस्ते फितरा के ऊ सुल्तानो मीर। न वो बादशाह है न कि किसी मकाम का मालिक है, मगर जब बांध के खींचता है तो सल्तनतें भी आ जाती हैं, शाहियां भी आ जाती हैं। जौ की रोटी खाता है और कलए खैबर की बुनियादों को उखाड़ देता है। ये है मकाम फख्र। देखिए हम किस मंजिल पर पहुंचे। दूसरा नाम इसी दीन का है फख्र गयूर। इकबाल तारीफ करते हैं कि दीन नहीं है मगर फख्र गयूर। फख्र गयूर यानी बज़ाहिर हर वजाहत से महरूम रहना और बबातिन इनकियादे इलाही की मंजिल में इस तरह से आगे बढ़ते चले जाएं कि जहां खुद इकबाल को यह कहना पड़े सोहबत पीर रूम से मुझ पे हुआ यह राज फाश, लाख हकीम सरब जैब एक कलीम सरब कफ। सोहबत पीर रूम से मुझ पे हुआ यह राज फाश, लाख हकीम सरब जैब। हकीम यानी फिलोसोफर फलसफी। लाख हकीम सर बचे एक कलीम सर बकफ, खीरा ना कर सका मुझे जलवे दानिशे फर। आपने देखा यूरोप के सारे फलसफे के बाद उनको बेख्तियार ये कहना पड़ा खीरा ना कर सका मुझे जलवे दानिशे फरंग, सुरमा है मेरी आंख का खाक के मदीना नजफ। मदीना मस्कन मोमिन, मदीना साहेब ईमान का घर, मदीना इस्लाम की हद आखिर, मदीना फिक्र इंसान का इर्तका, मदीना सैर कमाल बशार, मदीना पैगंबर ने फरमाया खबरदार अहले मदीना को न सताओ वरना मेरी लानत में मुब्तला हो जाओगे। मदीना पैगंबर की तमन्नाओं का मरकज, इसलिए जाहिर है कि मदीना हमारे सर आंखों पर।
مگر کافی تھا کہ کوئی اور گفتگو ہوتی. اقبال نے خاک مدینہ کے ساتھ نجف کا ذکر کیا. مدینہ میں اکیلے رسول نہیں، نجف میں ملاوٹ نہیں. نجف ایک اور ایک ہی کے لیے، نجف ایک اور ایک ہی کے لیے. یعنی جس نے کہا نجف وہاں امکان تقیہ نہیں، وہاں امکان اخفاء ایمان نہیں، وہاں یہ نہیں کہ اس کا کچھ اور مطلب بھی ہوگا. میں نے ملاوٹ کا لفظ اس لیے استعمال، نجف میں ملاوٹ نہیں ہے. تو اب یہ شاعر جس کا آج سارے پاکستان میں یوم منایا جا رہا ہے، وہ ظاہر ہے کہ ہماری تقریروں میں اور پھر آج کی تقریر میں ہم سے تو نظر انداز نہیں کیا جا سکے گا، اور اس طرح سے ہم بھی اپنے فریضے کو اس پلیٹ فارم سے ادا کر رہے ہیں. سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. تو نجف کی وضاحت کے بعد اگر اب بھی صاحبان عقل نہ سمجھ سکے اقبال کو تو حیرت ہوگی، اور اگر اب بھی نہ سمجھ سکے تو اب سمجھو، اب سمجھو نجف میرا مدینہ ہے، مدینہ ہے میرا کعبہ. میں بندہ اور کا ہوں، امت شاہ ولایت ہوں. آپ نے دیکھا، یعنی اس مقام کا نام لے کر کہ جو کوئی بڑا صوبہ نہیں ہے، بڑا شہر نہیں ہے، میں کس بات پہ زور دے رہا ہوں پھر غور کیجئے، جس نام کو یہ فروغ ملا ہے فقط ایک کی لحد سے، فقط ایک کے روضے سے، فقط ایک کے مزار سے، اس پر اتنا زور کہ نجف میرا مدینہ ہے، مدینہ ہے میرا کعبہ. میں بندہ اور کا ہوں، امت شاہ ولایت ہوں. تو ایسی منزل پر خاک نجف نے جس کی آنکھوں کو سرما عطا کیا ہو اور جس کی بصارت نے یہ اندازہ کیا ہو کہ صحیح معنی میں فخر کی کیا تعریف، تو ایسا ہی کہہ سکتا ہے نا کہ ایک فخر ہے شبیری، اس فخر میں ہے میری، میرا سے مسلمانی سرمایہ شبیری. ایک فخر ہے شبیری، فخر کی تعریف آپ سمجھ گئے نا، فخر خیبر گیر بانان شعیر، اس سے بہتر تعریف نہیں ہو سکتی. جو کی روٹی اور خیبر مقام فخر ہے، یعنی جس کو اپنی حد تک باوجود اس کے کہ محتاج ہے کوئی احتیاج نہ ہو، باوجود اس کے کہ انسان کو احتیاج ہے مگر اس کو کوئی احتیاج نہ ہو، یہ مقام فخر ہے. اور اس بے احتیاجی میں اس کی منزل، اس کی نظر، اس کا ہدف ایک ہی بات پر ہو، اور وہ یہ کہ رہے تسلیم میں مسلسل آگے بڑھتا جاؤں اور یہ دیکھوں مولا کو کیا پسند ہے اور کیا ناپسند ہے. ایک فخر ہے شبیری، اس فخر میں ہے میری، میرا سے مسلمانی سرمائے شبیری. دوسرا نام اسی فقر کا ہے دین غیور، دوسرا نام اسی دین کا ہے فقر غیور. اب اگر یہ منزل یہاں تک سمجھ میں آئی تو ظاہر ہے کہ میں ایک ذمہ دار بولنے والے کی حیثیت سے آپ کی فکر کو
उनके मुख्तलिफ दवावीन में मुंतशिर तो नहीं कर सकूंगा। मैं सिर्फ यह चाहूंगा कि जिस मसले पे गुफ्तगू हो उस पर मुसलसल गुफ्तगू। अब मसला यह है और मैं आज बगैर किसी एहतियात के, यानी एहतियात इस अमर में कि मैं मुराआत वक्त करूं, बगैर इस एहतियात के मैं इस मसले को छेड़ रहा हूं। अगर मैं फौरन खत्म करने में कामयाब हो जाऊं तो जाहिर है कि तकरीर खत्म हो गई, और अगर देर लग जाए तो यकीनन आप मुझे माफ करेंगे, इसलिए कि अगर इस मजलिस में आप बगैर समझे उठ गए तो फिर मालूम नहीं कितनी ताकतें आपके दिमागों को लूटने के लिए आगे बढ़ जाए। इसलिए इस मता की कदर कीजिए और मसले को समझिए। कराची में मालूम नहीं कहां से, लेकिन ऐसी लाइल्मी में भी मैं मुब्तला नहीं हूं, मुझे मालूम है कि किसी खास मकाम से यह हिदायत आई कि मौलाना रूम की, मौलाना मोइनुद्दीन चिश्ती की यह रुबाई न पढ़ी जाए, जिस पर गुज़िश्ता साल हमने नश्तर पार्क में मुसलसल एहतजाज किया। और रुबाई ये थी, शाहस हुसैन पाद शाहस हुसैन दी हस्त हुसैन दी पनाहस हुसैन सरदार नदाद दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिनाए ला इलास हुसैन। एतराज ये हुआ और ये एतराज है, और अहले इल्म में जो बजाहिर दावाए इल्म किए जा रहे हैं ये एतराज मुसलसल काम कर रहा है कि पूरा कलेमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद मगर अल्लाह। अगर इसमें से इल्लल्लाह को छोड़ दें और सिर्फ ला इलाहा रखें तो वो कुफर है, बेदीनी है, दीन से दूरी है, दियानत से इफ्तराक है। ला इलाहा यानी कोई खुदा नहीं है, कोई खुदा नहीं है। आप समझ रहे हैं, पूरा कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई इलाह मगर अल्लाह। और अगर कोई रुक जाए सिर्फ ला इलाहा पे तो कहा कुफर, और कहा इतने बड़े कुफर का बानी कह रहे हो हुसैन को, इसलिए ये ख्वाजा अजमीरी की रुबाई नहीं हो सकती। और इस दफा भी आगाज मुहर्रम पर एक बसीत मकाला नजर तबाह हुआ और हमारे हाथों तक पहुंचा कि इस कुफर को छोड़ देने की जरूरत है। और फिर उसके साथ साथ ये भी कि यह रुबाई मोइनुद्दीन काशानी की है, मोइनुद्दीन काशानी की है, बहरहाल किसी मोइनुद्दीन की हो, किसी मोइनुद्दीन की हो, इसलिए कि यह दुनिया यह हजरत मोइनुद्दीन को अजमेरी समझती है, मगर जाके किसी दुनिया की तारीख को उठाइए तो पता चलेगा ये खुद अस्फहान में पैदा हुए थे। तो ये मोइनुद्दीन अस्फहानी हो कि मोइनुद्दीन काशानी, ये अजमेर में नहीं पैदा हुए, ये पैदा हुए अस्फहान में, बड़े हुए खुरासान में, तालीम पाई इराक में, इराक में बाप का इंतकाल हुआ बगदाद से, निकल के फिर हिंदुस्तान आए, तो इस एतबार से इनका मौलद अस्फहान है। तो अब अगर कोई शख्स कहे ये मोइनुद्दीन अजमेरी की रुबाई नहीं है, मोइनुद्दीन अस्फहानी की है, तो मेरे लिए कोई
खास इंकशाफ नहीं है, ये कोई रिसर्च वर्क नहीं है। आपने अंजाम को नहीं लिया, आगाज को ले लिया। किसी की रुबाई हो, सवाल ये है कि अगर मोइनुद्दीन काशानी की भी रुबाई है तो ये मसला गौर के काबिल है ना कि ये ला इलाह क्या है। जैसा कि आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ला इलाह कुफ्र है, पूरा कलेमा ईमान है। मैं चाहता था कि आज आप इस मसले पर कमा हक्कहू नजर डालें, कमा हक्कहू नजर डालें और समझने की कोशिश करें कि ये ला इलाह क्या है। जाहिर है कि फिक्र आम है, फिक्र पे कोई पाबंदी नहीं है, खुले हैं सबके लिए गर्बियों के मैखाने, खुले हैं सबके लिए गर्बियों के मैखाने। सुरूर तादा की सरमस्तियां गुनाह नहीं, खुले हैं सबके लिए गर्बियों के मैखाने, उलूम में ताजा की सरमस्तियां गुनाह नहीं। इकबाल, इसी सुरूर में पोशीदा मौत भी है तेरी, तेरे बदन में अगर सोजे ला इलाह नहीं। खुले हैं सबके लिए गर्बियों के मैखाने, उलूम में ताजा की सरमस्तियां गुनाह नहीं। इसी सुरूर में पोशीदा मौत भी है तेरी, तेरे बदन में अगर सोजे ला इलाह नहीं। ये सोजे ला इलाह क्या चीज है अखबार? ये सोजे ला इलाह क्या चीज है? अब आज जबकि हमारे सारे सुफरा दुनिया के सारे ममालिक में इकबाल के पैगाम की नशो इशात कर रहे हैं, और फिर तौहीद के मसले में जहां इकबाल की यह फिक्र हो, इस फिक्र को तो फौरन रोकना चाहिए, इस फिक्र को तो फौरन रोकना चाहिए। इसलिए यह तो कुफ्र है, यह तो कुफ्र है। अजीब बात है, बयां में नुक्ता तौहीद आ तो सकता है, तेरे दिमाग में बुतखाना हो तो क्या कहिए। जहां में बंदे हुर के मुशाहिदात हैं क्या, तेरी निगाह गुलामाना हो तो क्या कहिए। बयां में नुक्ते तौहीद आ तो सकता है, तेरे दिमाग में बुतखाना हो तो क्या कहिए। ला इलाह पर गुफ्तगू करते हुए अपने दिलो दिमाग के उस मुजस्समे को मुनअकिस करने की कोशिश करना कि हम इसको शिर्क समझते हैं, इसलिए कि इसमें वजूद इलाह का सरासर इनकार है। यह कहां तक सही है, यह कहां तक सही है? अजीजों, इकबाल के कलाम के हिस्से ये हैं, बांगे दरा, जरब कलीम, बाले जिब्रील, रुमूज खुदी और बेखुदी, मसनवी पश्चबायत कर ए अक्वाम शर, अरमुगान हिजाज और उनका गैर मदबूआ कलाम। इसमें इकबाल ने 300 मकामात के ऊपर सिर्फ ला इलाह पर गुफ्तगू की है, 300 मकामात। ये पूरे दफातर पर नजर है इस वक्त, ला इलाह पर गुफ्तगू की है और सिर्फ ला इलाह। ये घबरा गए, ये घबरा गए कि बिना ला इलाह ये तो कुफ्र है। और इकबाल कहते हैं फाकर, वही दूसरा नाम
اسی دین کا ہے فقر غیور. فقر مقام نظر, علم مقام قبر. فقر میں مستی ثواب, علم میں مستی گناہ. بہت غور سے سنیے, ظاہر ہے کہ ان کے اشعار کی تشریح کا وقت نہیں ہے. فقر مقام نظر, علم مقام قبر. فقر میں مستی ثواب, مستی ثواب. علم میں مستی گناہ. فقر کا موجود اور علم کا موجود اور اشہد ان لا الہ, اشہد ان لا الہ. اب اشہد ان کے ساتھ آئے, اب صرف لا الہ نہیں, اشہد ان لا الہ, اشہد ان لا الہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی. سبحان اللہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی وقت نہیں گیا ہے جب علماء اتنی زحمتیں فرما رہے ہیں, تو ہو جائے اصلاح. دیکھیے میں نے کیا بحث شیر جی, اگر میں یہ کہتا کہ میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی, تیرے نصیب فلاتوں کی تیزی ادراک, مجھے صدا کے لیے بھی نہیں قبول گواہ, کہ جس کا شعلہ نہ ہو تم دو سرکش و بے باک, تو ممکن ہے آپ یہ کہتے یہ الحاقی ہے. آپ یہ کہتے کہ یہ ان کا اصلی کلام نہیں ہے, کسی نے بڑھا دیا, اس لیے کہ نام کسی کا آ گیا نا. میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی. مگر عجیب بات یہ, اقبال جب پرسسٹ کرتے ہیں, انسسٹ کرتے ہیں, جب اقبال اصرار کرتے ہیں, تو ایک لفظ کو بعض وقت ستر مقام پہ استعمال کرتے ہیں. یہ جو نعرہ حیدری ہے نا, یہ اقبال کے زمانے میں بھی لگایا جاتا تھا. ظاہر ہے کہ اس کا اثر بھی اقبال پہ پڑا. انہوں نے غور کرنے کی کوشش کی, ظاہر حکیم ہے, فلسفی ہے, انہوں نے کہا یہ کیا بات ہے, یہ نعرہ کیسے آیا؟ تو انہوں نے کہا نعرہ حیدر نوائے بوزراست, یہ تو بوزر کی آواز ہے. آپ کو پوری تاریخ معلوم ہونی چاہیے, بوزر شام, بوزر یمن, بوزر مکہ, بوزر کوفہ, بوزر مدینہ, بوزر ربضہ, علی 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 کہتے ہوئے ہر جگہ پھرتے. سبحان اللہ. وہاں یہ کہا الحاقی ہے, میرے لیے فقط زور حیدری کافی. پھر اصرار کیا, ایک جگہ سمجھ میں نہیں آئے دوسری جگہ سمجھو, نعرہ حیدر نوائے بوزرست, گرچہ از حلق بلال و قمبرست. میں تھوڑی سی تشریح کروں گا, گرچہ از حلق بلال و قمبرست. اگر بلال کی زبان سے نکلے یا علی, قمبر کی زبان سے نکلے یا علی, اور بوزر کی زبان سے نکلے یا علی, تو کہیں گے سب یا علی, مگر کہنے والوں کے مدارج ہیں, کوئی قمبر ہے, کوئی بلال ہے, کوئی بوزر ہے. سبحان اللہ. کوئی قمبر ہے, کوئی بلال ہے, کوئی بوزر ہے, کہنا سب کو ہے. کوئی مصیبت پڑے تو کہتا ہے پھر بھول جاتا ہے, کوئی رات اور دن کہتے جاتا ہے. حلق بلال و قمبر. تو اب آپ نے دیکھا کہ ان کو ضد آ گئی. ممکن ہے کسی نے کہا ہو کہ یہ بار بار آپ حیدر حیدر کرتے رہتے ہیں, ضد آئی. انہوں نے کہا ٹھیک ٹھیک ہے, یہ بھی سن. اور اس کے بعد پھر آگے بڑھ گئے, پھر آگے بڑھ گئے,
और बे अख्तियार कहा, बे अख्तियार कहा, एक ही मिसरा याद रखने के काबिल, दोहराओ बार बार दोहराओ। मैं बहुत से आपको एक एक मिसरे इकबाल के निकाल के दे सकता हूं जो मुसलसल दोहराए जाने के काबिल। उन्होंने कहा ये जितने कलीसा हैं, ये जितने चर्चेस हैं, ये जितनी इबादत गाहें हैं गैर मुस्लिमों की, ये सब दायर हैं। और इकबाल कहते हैं दायर हा खैबर शुदा बेहैदरी, कोई हैदर नहीं है इसलिए हर दायर खैबर है। दायर हा खैबर शुदा बेहैदरी, सफहात के सफहात लिखते जाइए इस पर। दायर हा खैबर शुदा बेहैदरी, जोरदान का क्या हाल है, आलम अरब का क्या हाल है, इसराइल क्यों हमले पर हमला कर रहा है। दायर हा खैबर शुदा बेहैदरी, दायर हा खैबर शुदा बेहैदरी। हैदर नहीं है इसलिए बहुत से खैबर हो गए। और फिर किसी ने कहा होगा फिर आपने वही हैदर का जिक्र किया, फिर जिद आई, कहा हजार खैबरो सदगुना अजदर सीजा। अजदर आपको मालूम है ना, अजदर जो बचपन से मंसूब है, खैबर जो जवानी से मंसूब है। हजार खैबरों सदगुना इधर रस्ती जा, न हर के नाने जमी खुर्द हैदरी दानद, हर जौ की रोटी खाने वाला हैदर नहीं है। हजार खैबरों सदगुना इधर रस्ती जा, न हर के नाने जमी खुर्द हैदरी दानद, तो इनकी तबीयत में जिद है। तो अगर अब मैं बार बार हैदर पे गुफ्तगू करूं और पूरे कलाम को इस तरह से पढ़ डालूं तो आप ये कहेंगे अकीदा है। नहीं, मैं तो ला इलाह पे गुफ्तगू कर रहा था, इसमें क्या इख्तलाफ है किसी को, इसमें क्या इख्तलाफ है किसी को। अगर इसके बावजूद इख्तलाफ है तो मेरे लिए तो फिर इकबाल ही रहबरी करेंगे कि ऐसे इख्तलाफ करने वाले के लिए क्या कहा जाए। क्या कहा जाए, मैं फिर एक मिसरा देता हूं आपको, मगर एक मिसरे के साथ आप दूसरा मिसरा याद रख लीजिए। इकबाल कहते हैं दर अजम गर्दी दमो हम दर अरब, दर अजम गर्दी दमो हम दर अरब, मैं अजम में भी घूमा अरब में भी घूमा। यह मिसरा आप याद ना रखिए, दूसरा मिसरा याद रखिए। यानी बावजूद इस गुफ्तगु के जो हम तफसीलात पेश कर रहे हैं, अगर कोई इनकार करे तो क्या हो, दर अजम गर्दी दमो हम दर अरब, मुस्तफा नाया वो अर्जाबू लहब, मुस्तफा नाया वो अर्जा बुलह बुलह बहुत सस्ता है, मुस्तफा नहीं मिलता, नहीं मिलता। तो ये अबू लहबियों की अर्जानी, मेरा कौल नहीं है, इकबाल है। दर अजम गर्दी दमो हम दर अरब, मुस्तफा नायाबो अर्जा बुलहब। तो बुलहबी जब अर्जा हो जाए तो इसका इलाज क्या है। इकबाल ने ला इलाह पे गुफ्तगू शुरू की और कहा ला इलाह को समझने की कोशिश कीजिए, ला इलाह को समझने की कोशिश कीजिए। मैं चाहता था कि एक मुस्तकिल याद आपके दिमाग में आज ला इलाह की ताजा हो। बहस छिड़ चुकी है, आप समझ गए एतराज क्या हुआ है। एतराज यह कि ला इलाहा इल्लल्लाह पूरा कहो,
اقبال مسجد میں فقط لا الہ کہوں گا, میں فقط لا الہ کہوں گا. اور اب ان سے یہ پوچھوں کہ اس لیے آپ کہیں گے کہ خواجہ اجمیری نے کہا تھا, یا اقبال کی فکر کچھ اور چیزوں کو پیش کر رہی ہے؟ تو میرے ساتھ اس فکر میں تسلسل پیدا کرنے کے لیے آپ ہم کچھ آگے بڑھیں. میں اب ان کے سارے دواوین کو چھوڑ کر صرف ایک مثنوی کو پیش کروں گا. یہ ہے مثنوی پس چبایت کر اے اقوام شرق, اے مشرقیوں اب ہم کو کیا کرنا ہے. یہ 64 صفحے کی مثنوی ہے, بلکہ 70 صفحات, یہ 70 صفحات کی مثنوی ہے. اور اس میں شروع سے آخر تک یہی ثابت کیا ہے کہ میں لا الہ پہ کیوں زور دیتا ہوں. اگر اس پوری مثنوی کو سمجھانے کے بعد بھی کسی کے فکر میں یہی بات رہ گئی تو وہی ارزاں ہے.